Hi guys, this is Amrita Sharma. Welcome back to my channel Amritaholic. First of all, thank you so much guys for appreciating my last video. That means a lot to me. Thank you so much. So guys, आज की ये जो वीडियो है ये एक अनबॉक्सिंग वीडियो है जिसमें मैंने एक गैजेट मंगाया है ऑनलाइन और उसकी अनबॉक्सिंग मैं आपके सामने करूँगी. So let's get started. सो गाइस, ये जो गैजेट मैंने मंगाया है ये एक माइक है और इसे मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है और इसकी अनबॉक्सिंग मैं आज आप लोगों के सामने करूँगी. एक्चुअली वॉइस क्वालिटी इज़ वन ऑफ वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट जो किसी एक वीडियो में बहुत ज़रूरी होता है. आपसे इंटरेक्शन के लिए वॉइस क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए वीडियो में. तो मैंने ये माइक ऑर्डर किया है. So guys, this is our product. This is our product. Okay, this is our product. So guys, this is our product. This is Boya mic and इसे मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है और this is BY-M1 mic. Okay. गाइस, तो ये हमारी माइक है और अब इसे हम अनपैक करते हैं. तो लेट्स डू इट. एक्चुअली इसकी पैकिंग मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है. क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है. मैंने बहुत सारे यूट्यूबर्स को देखा है. मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स जो यूट्यूबर्स हैं वो भी ये माइक का यूज़ करते हैं. तो उन्होंने भी मुझे बोला कि दिस इज़ वेरी गुड, इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है. सो आई थॉट कि मुझे ये ट्राई करना चाहिए और फिर मैंने इसे मंगवाया है. सो हेयर इज़ our mic. Okay. और इसमें एक मैनुअल है, मैनुअल प्रोवाइडेड है जो कि आई डोंट थिंक सो कि कोई मैनुअल पढ़ता होगा, बट स्टिल दिस इज मैनुअल. और क्या है, और this is what warranty card is also here. Warranty card भी provided है. Okay. This is sticker of Boya. Okay. So guys, this whole package content one BY-M1 Lavalier microphone, foam windscreen, clothing clip, velcro, battery which is LR44, this carrying case and a user manual. So this is our omnidirectional microphone. Okay, and this is our power pack. और ये यहाँ पे एक स्विच बटन है. अगर आप कैमरा के साथ इसे यूज़ करना चाहते हैं इस माइक को तो आप इसे अपर डायरेक्शन में लिफ्ट कर सकते हैं, और अगर आप स्मार्टफोन के साथ इसे यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसे नीचे की तरह लिफ्ट कर यूज़ कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं. एंड दिस इज़ आर 3.5 mm कनेक्टर. इसे आप अपने माइक्रोफोन को स्मार्टफोन, कैमरा, कैमकॉर्डर्स, रिकॉर्ड डिवाइस किसी से भी आप कनेक्ट कर सकते हैं इस 3.5 mm कनेक्टर के थ्रू. ओके, सो नाउ दिस इज़ अनदर पैकेज और इसमें है आई थिंक दिस इज़ फोम विंड स्क्रीन जो कि आपके ओमनी डायरेक्शनल माइक्रोफोन पे कवर करेगा. और व्हाट इज़ योर क्लोथिंग क्लिप, वन इज़ कनेक्टर, और दिस इज़ व्हाट बैटरी, LR44 बैटरी. तो ये सारा कंटेंट है हमारे इसमें. सो अब हम इसे कनेक्ट करेंगे. सो फर्स्ट ऑफ ऑल विल cover this microphone like this. ये ऐसे आप ऐसे कनेक्ट करें. Now this is your clothing clip. इसे आप यहाँ पे कनेक्ट करें. आप ये प्लास्टिक, दिस इज़ ऑफ प्लास्टिक, ये प्लास्टिक का बना है एंड दिस इज़ ऑफ मेटल. आप इसे यहाँ पे स्लाइटली प्रेस करके ये ऐसे कनेक्ट करेंगे क्लिप को.
सी, ये अब यहाँ पे कनेक्ट हो गया। अब इसे कहीं भी कनेक्ट कर सकते, लाइक दिस। ओके, नाउ open it like this, and here is the space. You can see this. Okay, now insert this like this. So, and now again, so this is ready. So this is whole setup of your mic is ready now. Wow, seriously, I like this. This carrying case is so cute, guys. You can keep your mic safe in it. So this is the whole setup of our mic, Boya mic. So guys, this was our product. मुझे इसकी पैकेजिंग काफ़ी अच्छी लगी, इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, और बोया ने इस माइक को 779 रुपीज़ में फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल करवाया है। इसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। आप लिंक पे क्लिक कर फर्दर डिटेल्स ले सकते हैं। और फर्दर गाइज, मैंने बहुत सारे यूट्यूबर्स का वीडियो देखा, फिर वहाँ पे भी मैंने देखा कि बहुत सारे यूट्यूबर्स रिकमेंड करते बोया की माइक काफ़ी अच्छी है, और पर्सनली मेरे फ्रेंड्स बहुत सारे जो यूट्यूबर्स हैं उन लोगों ने भी मुझे सजेस्ट किया कि तुम बोया की माइक ले सकती हो। तो फिर मैंने सोचा व्हाई नॉट, देन मैंने इसे लिया। सो पर्सनली अब मैं भी आपको सजेस्ट करूँगी, दिस माइक इज ऑसम, यू कैन गो फॉर इट। So guys, if you like this video, please don't forget to like, share and subscribe my channel Amritaholic. Till then, shower your love to my video. Keep in touch. Bye bye.